मालेगावच्या भिक्खू चौकात झालेल्या बॉम्बस्फोट खटल्यात आरोप ठेवण्यात आलेल्या भाजपा नेत्या साध्वी प्रज्ञासिंग ठाकूर व सात हिंदुत्ववादी नेत्यांना एन आय ए मुंबई विशेष न्यायालयाने निर्दोष केल्याच्या निकालाबद्दल निकाला जमियत ए उलेमा संघटनेने नापसंती व्यक्त केली तात्कालीन ए टी एस अधिकारी हेमंत करकरे यांनी केलेल्या तपासाच्या जोरावर आरोपींना शिक्षा झालीच असती वरच्या न्यायालयात न्याय होईल न्यायालयावर आमचा विश्वास आहे या निकालाला विरोध महाराष्ट्र सरकार सर्वोच्च न्यायालयात अपील दाखल करावे अन्यथा जमियत उलेमा संघटना सर्वोच्च न्यायालयात कायदेशीर लढाई लढण्याचा मनोदय व्यक्त केला आग दो हजार जो बम ब्लास्ट हुआ भिको चौक के अंदर और इसके अंदर साधवी और कर्नल पुरोहित तालुक से तमाम सबूत मुआवजा किए गए थे और उस वक्त के मरूम एपीएस के जो हेमंत करकरे साहब थे उन्होंने इस केस को बहुत मजबूती से बनाया था अब आप, हमको उम्मीद है कि जिस सबूत और सवाई जो उन्होंने कोर्ट के अंदर पेश की गई है अभी के कोर्ट में तो हमको उम्मीद है कि हाई कोर्ट में इस बुनियाद के ऊपर इनको ऊपर जरूर कानूनी कार्रवाई होगी और ये जो अपने आपको मासूम समझ रहे हैं इस मामले में हमारा कहना है जो सबूत के ऊपर जरूर उनको करारे वाकई सजा मिलेगी आज के फैसले के, के तालुक से उलमा जो है पहले तो चीफ मिनिस्टर साहब से गुजारिश कर रही है कि आप खुद जैसा कि सुप्रीम कोर्ट में अभी सात ग्यारह के केस में आप दो दिन के अंदर ला के अपील दाखिल किए ऐसे ही दो दिन के अंदर फौरी तौर पर चीफ मिनिस्टर फड़नवीस साहब फौरी तौर पर बम्बई हाई कोर्ट में अपील दाखिल करें और अगर इस ताल्लुक से कोई कोटाई होती है तो जमित खुद अपनी अपील दाखिल करेगी इनके मुतासरी को लेकर